काम था ऑफिस में, तो सोचा वो काम थोड़ा ख़त्म कर लूँ, फिर निकलता हूँ जल्द से जल्द। एक दिन संडे मिलता है रेस्ट लेने के लिए, फिर भी कुछ काम आ गया था तो आना पड़ा। आज ख़त्म करके फिर निकलता हूँ घर के लिए। बहुत दिन हो गया था ब्लॉग बना के, टाइम ही नहीं मिल रहा था। एक तो ऑफिस का काम, फिर घर का भी देखो, टाइम ही नहीं मिल रहा था। तो आज संडे भी था, बाहर भी निकला, तो सोचा एक छोटा सा एक व्लॉग के जैसा बना लेंगे।